मला काय बोलायला पाहिजे आणि मला असं वाटत की भाजप साठी तुम्ही सांगितलं यांनी पण सांगितलं उदय शारेसाठी पण सांगितलं पण म्हणजे असं वाटत आहे की शाळेत नको एक अलग तरीके से भी जानती हूँ जो मैं आपको बता सकती हूँ चाले तो वो शायद थोड़ा सा इंटरेस्टिंग भी रहेगा खाली वेगड़ा बन रहेगा कि उदय राजे का व्यक्ति मंत्र क्या है वो भी अच्छे से बता सकती हूँ जैसे मुझे चित्रलेखा का एक ये मालूम आना तो भी तुम्हारा मुंडी कर्तन मालूम है कर्तन कर्तन आजी कर्तन

साल के शादी के बाद बोल सकती है कि हाँ मैं फैन हूँ तो हाँ मैं भी बोल सकती हूँ तो औरतों का सम्मान औरतों का आदर और कैसे बढ़ावा देना जो मैंने उन उनसे सीखा देखा है और इतने खुशी से और इतना बड़े दिल से कि कभी उन्होंने किसे महसूस नहीं कराफ करा तो हाँ कधी मला असं वाटलं नाही की मला काय माझ्यासाठी काय करते या लोकांसाठी काय करते असं वाटतं की स्वतःसाठी करते आणि बहुत खुले दिसते बडे दिसते व्यक्ती म्हणतात और जो उनको अच्छे से जानता है ते टी व्हीमध्ये जे तुम्ही बघताय ते सगळं खरं नसतं उदयना जे उलट झाले की तो ने कोई ना कोई पकड लेता तो वही न्यूज़ बन जाती है तो कई लोगों का होता है ना कितने कायपन करता न्यूज तो वो उसका एक अलग रूप है उसको बोलते हैं अंग्रेजी में करिश्मा मंत्र मन की एक पर्सनालिटी जो खुद की है उसके वजह से न्यूज में वो आते रहते हैं लेकिन बहुत ही सादे यानी खरग सामले मना चे मानूस मतलब कि मैंने बहुत लोग देखे हैं अभी खुद की पति की बढ़ावा बढ़ावा करके मुझे मतलब स्वतंत्र लाजवाटती है पर ये है कि खराब हो गए हरकत नहीं कि जो है वो है अभी मैं झूठ फूट की बातें नहीं कर सकती या जो मुझे मालूम नहीं है वो मैं बात कर नहीं सकती जो मैं जानती हूँ और वो मैं जानती हूँ कि उदयनराजी का चरित्र क्या है इस परिवार में जो उनका जन्म हुआ है तुम्हाला आहे की शिवाजी महाराजांचं परिवार आहे ते परिवार मध्ये तुम्ही पण हो, आहोत आम्ही पण आहोत पण एक की की लक बात आहे तो परिवार मध्ये पण आपण सांगतो ना आपल्या मुलांना की तुमच्या आजोबानी असं केलं की पंजोबानी कस केलं की किती आर्मी मध्ये होते की त्यांनी असं केलं की कुठलं पण चांगलं काम केलं

कॉलेज केलं होतं इंजिनिअरिंग करून ते साताऱ्यामध्ये परत आलो होतो चोवीस तेवीस चोवीस वर्षाचे होते तेव्हा त्यांना त्यांना असं वाटलं होतं की मी एक काय फॅक्टरी उभं करणार भगवान की तू असे सब कुठ आहे तो त्यांनी असं मास्तर सांगितलं नाही फॅक्टरी वाटली हे तुमचं काम नाही लोकांसाठी तुम्ही काम करा ते तुमचं म्हणजे की एक कर्तव्य तुमसे कर्तव्य है पर ऐसा त्यौवा थोड़ा सा रड़लेपन होते अभी कोई न्यूज पकड़ के हंड्रेड परसेंट उसको पड़ा जाता पर खरा इस अपने आप ये चीज आप समझो ऐसी नहीं है कि वो राजनीति में पावर के लिए निकले हैं जिससे कि भगवान की थोड़ा मान सम्मान अगर इस परिवार को मिलता ही है ऐसे नहीं है कि सम्मान है नाम नहीं है सब कुछ है सब कुछ होने के बाद तो क्या करना चाहिए लोगों के लिए काम करना चाहिए और क्या करना चाहिए तो उस सोच और विचार से हमेशा अपने नेता जो सिर्फ की नाम कमाना है अपना नाम बढ़ाना है उसके लिए अगर पढ़ते हैं तो वो पावर के लिए पढ़ते हैं अगर लोगों के काम के लिए पढ़ते हैं तो उसका आपको तो समझना चाहिए व्यक्ति मतलब कैसा होना चाहिए नहीं तो काम कसला कराए सब कुछ भी नहीं करे तो आराम से